नकमदहू अनूसल आला रसोलकर मिनशी इतवानरजीम बसमीम मेरे प्यारे भाई बजो दोस्तों और प्यारी बहनों असल व्लि वबरकत सदा खुश रहें और हमेशा फूलों की तरह मुस्कुराते रहें आमीन और हर किस्म के दुख दर्द से बीमारियों से तकलीफा से दूर रखें आमीन मेरी दिली दुआ है सेहत है तो सब कुछ है दोस्तों दोस्तों हुजूर अकरसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत ही आला इरशाद आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। हुजूर अकरसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल आखिर जमाने उमर में ये था कि जब مجلس में कि जब مجلس से उठते तो सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमलिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूब इलैक पढ़ा करते थे किसी ने अर्ज किया कि आजकल एक दुआ का मामूल आप अलैहि वसल्लम का है पहले तो ये मामूल नहीं था हुजूर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये का कफारा है दूसरी रिवायत में ये भी किस्सा मशकूर है इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल किया गया है कि ये कलमात मस्जिद कि ये कलमात मजलिस का कफ़ारा हैं हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे बताए हैं दोस्तों क्या ही ज़बरदस्त दुआ थी कि जो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाई हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से भी नकल किया गया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी मजलिस से उठते तो सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदुल्ल अंत अस्फिर व अतूब्लई पढ़ते मैंने अर्ज़ किया कि आप इस दुआ को बड़ी कसरत से पढ़ते हैं इर्शाद फरमाया कि जो शख्स मजलिस के ख़त्म पर यानी मजलिस के अख्ताम पर इसको पढ़ लिया करे तो इस मजलिस में जो लफजिशें और इससे जो लफजिशें इससे हुई हों वो सब मुआफ़ हो जाएंगी मजलिस मैं अमूमन फजूल बातें बेकार तस्करे हो ही जाते हैं दोस्तों कितनी मुख्तर दुआ है जो कि आप सल्ला वम ने अपने क्यामत तक आने वाले इंसानों के लिए बयान फरमाई कि मेरे उम्मतियों मेरे बाद ये कलमात लाजमिन परफॉर्म करते रहो क्योंकि मैंने भी इनको अपनी ज़िंदगी का शेवा अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया है और आप भी इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा अपनी जिंदगी का रूटीन बनाइए क्योंकि आम मजलिस में जो हम लोग बैठते हैं आज के बाद खुद ही आप लोग वाकिफ हो कि हमारी मजलिस किस चीज़ से भरी होती है मेरे दोस्तों गीबत से भरी होगी झूठ से भरी होगी या किसी और दुनियावी तकाजों से भरी होगी जो कि नुकसान का बास है और शैतान तो आए दिन हमारे पीछे लगा हुआ है और अल्लाह सुफा तो भी ये फरमाता है इन नहू लकुम अद्दू मुबीन कि ये तुम्हारा खुलम खुला दुश्मन है कौन जी शैतान तो अल्लाह तो करीम फरमाते हैं कि शैतान की कदमों की पैरवी मत करो बेशक शैतान जो है तुम्हारा खुल् खुला दुश्मन है तो अगर हम किसी मजलिस को अटेंड करते हैं या किसी मजलिस से उठते हैं या वो मजलिस अख्ताम पर पहुंचती है हमारी जो हमारी बैठक होती है तो दोस्तों सुबह नक वह अशहद अतु ले जरूर पढ़ा करें खुद भी सीखें खुद भी पढ़ते रहें अपने बच्चों को भी सिखाएं और मेरे दोस्तों सबके साथ शेयर करें उम्मीद है दोस्तों कि आज की रशीत बहुत अच्छी लगी होगी सबके साथ शेयर करें सबको बताएं अब तक के लिए इतना ही इजाज़त चाहता हूँ असल वरहमल वरक